हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हर्षित ड्राइंग। आज की ड्राइंग काफ़ी स्पेशल ड्राइंग है क्योंकि आज की ड्राइंग में हम एक बटरफ्लाई की ड्राइंग बनाने वाले हैं, जो आप देख पा रहे होंगे सामने स्क्रीन पे आ रही है। एंड इसको बनाने वाले हैं एंड इसका हमने पहले ही स्ट्रक्चर बना लिया है जो कि ये रहा है। एंड आप देख ही पा रहे होंगे इसका हल्का हल्का स्ट्रक्चर बन गया है। एंड इसको कंप्लीट करते हैं और वीडियो पूरा देखेगा, लास्ट तक ही देखेगा। अगर अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर देना, कमेंट करके बताना कि कैसा बना है।